एक बार एक चिड़िया और एक गिलहरी अच्छी दोस्त बन गई। चिड़िया रोज आसमान में उड़कर दाना लाती और गिलहरी उसे पेड़ पर सुरक्षित रखती। एक दिन तेज आंधी आई और चिड़िया का घोंसला टूट गया। गिलहरी ने तुरंत अपनी बिल में उसे जगह दी। चिड़िया ने वादा किया कि वह नई टहनियां लाकर उसका घर फिर से बनाएगी। दोनों ने मिलकर नया घोंसला तैयार किया। इस तरह उन्होंने सीखा कि सच्ची दोस्ती का मतलब है हर मुसीबत में साथ देना।